दुनिया के 5 शक्तिशाली कुत्ते जिन्हें पालने के लिए आपके पास शेर के जैसा जिगरा होना चाहिए, और लास्ट वाला असली हवन है। जानने से पहले डॉग्स को पसंद करने वाले लाइक एंड सब्सक्राइब करो। नंबर 1, पिटबुल, दुनिया का सबसे खतरनाक कुत्ता। इसका जबड़ा ऐसा है कि एक बार पकड़ लें तो हड्डियों का चूर्ण कर दे। नंबर 2, टिबेटन मैस्टिफ, एक पावरफुल डॉग जिसका बड़ा शरीर देखकर शेर भी भाग जाए। नंबर 3, प्रीसा कनारियो, एक एग्रेसिव डॉग जो शायद गुस्सा करने के लिए ही बना है। नंबर 4, अंधेरे का बादशाह केन कॉर्सो, जिसकी मस्कुलर बॉडी सबको अपनी ओर आकर्षित करती है। नंबर 5, किंग कंगाल, एक असली दरिंदा जिसे देखकर शेर भी भाग खड़े होते हैं, और इस डॉग के पास आना हर किसी की बस की बात नहीं।